बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें आप 3D प्रिंटर से एफल टावर की कंप्लीशन, ये अब कंप्लीट होने के नज़दीक है। ये हम 3D प्रिंटर से PLA मटेरियल यूज़ करके इसे मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं। आप इसका क्लोज व्यू देख लें। ये एफल टावर, इस 3D प्रिंटर ये अब नियर टू कंप्लीटेड है। अराउंड 199% if we looking in LCD 99% almost कंप्लीट है। ये एफल टावर, ये कैट सॉलिडवर्क्स प्रो ही डिफरेंट 3D मॉडल सॉफ्टवेयर से हम इसकी ड्राइंग बनाते हैं। ड्राइंग बनाने के बाद 3D प्रिंटर को